अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और इस बेल आइकन को भी दबा दीजिए और मेरे किसी भी अपडेट्स को आप मिस मत कीजिए। चलिए दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस नए विन वीडियो में। और आज के हमारे इस नए विन वीडियो में मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूं अमेज़ॉन बेसिक्स के USB 3.0 एक्सटेंशन केबल, जो आप 300 रुपये में अमेज़ॉन से ख़रीद सकते हैं। आपको चाहिए तो आप नीचे लिंक दी गई है, वहां से इसे आप खरीद सकते हैं। और एक और बात मुझे शेयर करनी थी दोस्तों कि आप सभी के सपोर्ट के कारण आपने मेरे रिक्वेस्ट पर ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल पर सब्सक्राइब करके मेरे चैनल को फिर से मोनेटाइजेशन प्रारंभ होने की तरह की। इसके लिए मैं आप सभी का धन्यवाद करता हूं। तो आशा रखता हूं कि आगे भी आप मुझे ऐसे ही सपोर्ट करते रहेंगे मेरे चैनल को, और इसे ही सब्सक्राइब और लाइक शेयर करते रहेंगे मेरे वीडियो। चलिए आगे चलते हैं। चलिए दोस्तों, ये है हमारी पैकेजिंग। यहाँ पर आप देख सकते हैं QR कोड्स, यहाँ पर आइटम और कुछ आप अमेज़ॉन के एडवर्टाइजमेंट्स यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए, एक USB केबल के लिए तो अच्छी पैकिंग है। यहाँ पर आप आधा प्रिंटेड इनवॉइस देख सकते हैं। तो चलिए, इसके ऊपर एक स्टिकर दी गई है। यहाँ पर जैसे चाहिए वैसे प्लास्टिक रैप दी गई है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसे अनबॉक्सिंग करने में यहाँ पर तो ये सील्ड हैं। चलिए, वो तो ये है हमारी अमेज़ॉन बेसिक्स USB 3.0 ए मेल टू ए फीमेल एक्सटेंशन केबल। यहाँ पर कुछ लिखा गया है जो मेरे समझ में तो नहीं आ रहा। जहिली फेमस मेड इन चाइना है ये। तो यहाँ पर अमेज़ॉन बेसिक प्रोडक्ट्स का कुछ आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आप प्राइस और कुछ देख सकते हैं। चलिए, इसको यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसे मैंने ओपन कर दिया है। अंदर अच्छी तरीके से एक प्लास्टिक रैप दी गई है। ऐसी रैप तो मैंने मोबाइल फ़ोन के ऑर्डर्स पर भी नहीं देखी थी। उतनी अच्छी प्रोडक्शन इन्होंने इनके अमेज़ॉन बेसिक्स, यहाँ पर देख सकते हैं अमेज़ॉन बेसिक्स के USB 3.0 एक्सटेंशन मेल टू फीमेल। इससे आप अपने कंप्यूटर के उस जगह से भी USB 3.0 एक्सेस कर सकते हैं जहाँ पर हमें बहुत ही मशक्क़त से पहुँचनी पड़ती है। तो ये रही हमारे पिन्स। चलिए, इन्हें खोलते हैं। तो ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग, यानी कि नॉर्मल USB वायर आप 2.0 मेल टू फीमेल है, उसे मैं नहीं निकाल सकता। तो ये नॉर्मल वायर है,
या USB 2.0 हम कह सकते हैं। और इससे आप ही कंपैरिजन देख लीजिए इसका। और इन USB 3.0 एक्सटेंशन केबल वर्सेस ए नॉर्मल USB 2.0 केबल के थिकनेस पर ही हम देख सकते हैं अमेज़ॉन बेसिक्स जो अच्छी प्रोडक्ट है। तो चलिए अगले वीडियो में देखेंगे कि किस तरह वर्क करती हैं, USB 3.0 है या नहीं। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मेरे इस चैनल को सपोर्ट कीजिए। धन्यवाद।